ये आवाज निकलती है इस छोटे से इंसेक्ट के पंख से। इस इंसेक्ट को ऐसी आवाज निकालने के लिए अपने पंखों को हर सेकंड 40 बार रगड़ना पड़ता है, तब जाकर निकलती है 100 डेसिमल की आवाज। क्योंकि इनके पंखों पर फाइल जैसी बनावट होती है और एक काइटिन पॉलीमर से बने होते हैं, जो कि स्टील से 2 गुना और हमारी हड्डियों से 4 गुना स्ट्रांग होता है। फीमेल क्रिकेट को अट्रैक्ट करने के लिए मेल क्रिकेट ऐसी आवाज निकालते हैं और ये सिर्फ मेल क्रिकेट ही निकाल सकते हैं। मतलब जिस आवाज को हम नॉर्मल समझकर इग्नोर कर देते थे, उस आवाज के पीछे छुपी है नेचर की इंजीनियरिंग। इसलिए बोलता हूँ ज्यादा मत सोचो, फैला दो वीडियो को ताकि सबको समझ आ सके।